तो मैं बात करने वाला हूँ A2 मोटिवेशन अरविंद अरोरा के बारे में। तो ये एक शॉर्ट वीडियो क्रिएटर है और ये इनके चैनल पर मोटिवेशन और फैक्ट से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हैं। तो रिसेंटली इन्होंने इनके चैनल पर 10 मिलियन सब्सक्राइबर का माइलस्टोन कंप्लीट किया था। तो फाइनली इनको यूट्यूब की तरफ से इनका डायमंड प्ले बटन मिल चुका है। तो इसी पर रिएक्ट करते हुए A2 सर ने लिखा, फर्स्ट ईयर एडुकेटर इन इंडिया टू गेट डायमंड प्ले बटन, सो माई हार्टली कॉन्ग्रेचुलेशन टू अरविंद अरोरा सर। और इतना ही नहीं, इस डायमंड प्ले बटन की उन्होंने अनबॉक्सिंग वीडियो भी बनाया था। तो आप भी देखिए कि A2 सर का इस पर क्या रिएक्शन था। अगर A2 फैमिली आप लोग नहीं होते तो शायद आज मैं इसे होल्ड नहीं किया होता। थैंक यू सो मच टू ऑल द व्यूअर्स, सब्सक्राइबर्स, थैंक यू सो मच वेदांतु, थैंक यू सो मच आनंद सर, थैंक यू सो मच माय फैमिली, माय पेरेंट्स एंड एवरीबॉडी जिन्होंने मुझे यहाँ तक पहुँचने में सपोर्ट किया। थैंक यू सो मच यूट्यूब इंडिया, थैंक यू सो मच यूट्यूब एंड थैंक यू सो मच एवरीबॉडी जिन्होंने इस चीज़ को पॉसिबल बनाने में मेरा साथ दिया है। थैंक यू सो मच। और ऐसे YouTube कम्युनिटी से जुड़े इंटरेस्टिंग न्यूज़ एंड अपडेट देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना।